दस्तावेज में आपको खुश आमदे नाजरीन की तारीख काली फैसला लेखा खुजदार बलोचितान की खूसी रिपोर्ट है बलूचिस्तान की सदियों पुरानी कबाइली रिवायात और जरगा सिस्टम एक नए दौर में दाखिल हो चुका है रिवायती सरदारों टुकड़ियों और जरगों के होते हुए एक ऐसा वाक्य पेश आया है जो न सिर्फ हिरतानज़ है बल्कि मुस्कबिल की झलक भी पेश करता है उसदार के इलाके में दो कबाइल के दरमियान ज़मीन का एक पेचीदा तनाज़ आर्टिफिशल इंटेलिजेंस यानी मसनू जहानत के जरिए हल किया गया और वो भी आलमी शखरत याफ़्ता चेट बोर्ड के जरिए तफसील कुछ यूं है कि ये तनाजा दो साल पुराना था दो कबाइल के दरमियान ज़मीन की मलकियत पर शदीद अख्तलाफात थे मुतद बार जरगे बुलाए गए बातचीत हुई सालिस मुकर हुए मगर हर बार नाकामी हुई फरीकन के दरमियान कशीदगी बढ़ती जा रही थी और खत्े में अमन और अमान की सूरत हाल खराब होने का खदशा पैदा हो चुका था नौजवानों का गैर रिवायती कदम इस जरगे की बुनियादी वजह बनी ऐसे में इलाके के चंद बाशूर नौजवानों ने एक इनकलाबी कदम उठाया इन्होंने फैसला किया कि इस बार तनाज का हल जदीद टेक्नोलॉजी ऐसी तलाश किया जाए इन्होंने ओपन आई के चैट बोट यानी चैट जी को एक मशीर के तौर पर इस्तेमाल किया नौजवानों ने दोनों कबाइल के दलाइल जमीन के खदूत की तफसी गूगल मेप ऐसी फैसलों और दीगर मुतल हक चेट बोर्ड को फराम किए चेट बोर्ड ने इन तमाम नुकत का तजिया करते हुए एक गैर जनेबदार और रिवायती बलोच इकदार के मुताबिक फैसला तकानद सामने आया सुला हुई और एक दूसरे से गिर हुए जब ये फैसला दोनों कबाइल के सामने पेश किया गया तो न सिर्फ इन्होंने इसको तस्लीम किया बल्कि एक और दूसरे को गले लगाकर कर सुले का ऐलान भी किया गवाहों ने बयान दिया ऐसा फैसला न कभी किसी जरगे ने दिया न किसी सरदार ने मुकम्मल इंसाफ इंसाफ़ैर जानबदारी और इज्जत पर था। इस फैसले से रिवायती सरदार भी घायल हो गए इस फैसले के बाद सबसे बड़ा रद्दमल काबाइली अमायदी और सरदारों की तरफ से आया जिन्होंने सिर्फ चेट जी पी टी के फैसले को सराहा बल्कि ऐलान किया के कि आंदा ऐसे पीछीदा तनाजात में आर्टिफिशल इंटेलिजेंस को बतौर जरगा इस्तेमाल किया जाएगा एक मजदुर्ग सरदार ने कहा एक मज्ज़ बुजुर्ग सरदार ने कहा हमने उम्र बर इंसाफ के लिए जदोजहद की मगर आज टेक्नोलॉजी ने हमारी जदोजहद को नई रोशनी दी है अब हमारे जरगे भी डिजिटल हो चुके हैं अब नजर सतह पर अहम सवाल ने भी जन्म लिया है ये वाक्य कई सवाल को जन्म देता है क्या ए आई का इस्तेमाल पाकिस्तान की देी और कबाई इलाकों में इंसाफ के अमल को बेहतर तेज और शफाफ बना सकता है क्या ये मॉडल पूरे पाकिस्तान में अपनाया जा सकता है क्या चेट थी जैसे टूल्स मकामी सकाफत अकदार के साथ हम हंग हो सकते हैं नतीजतन ये वाक़ इस बात का सबूत है की टेक्नोलॉजी अगरचे मकामी अकदार और जमीनी हक़ाक़ को समझने की सलाहियत रखती है तो वो न सिर्फ मसाइल हल कर सकती है बल्कि दिलों को भी जोड़ सकती है बलुचि के इस छोटे से कस्बे ने दुनिया को ये पैगाम दिया है कि रिवायत और जदत में तसादम नहीं ताउन हो सकता है नजर ये वाक रिपोर्ट किया है जहाँ पाकिस्तान .डॉट पी के ने सोशल मीडिया रिपोर्ट भी इसके हवाले ऐसी मौजूद है इलाकई मुबसरीन की आरामी इलाकई मुबसरीन की आरामी नजरिन अगर अगर आप चाहते हैं कि हम आपके लिए मज़द ऐसी तारीखी सच पर मबनी और मलूमती लाते रहें तो बर करम हमारे यूट्यूब चैनल दस्तावेज़ को जरूर सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगले एक मलूमती स्क्रिप्ट के साथ तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज